शहर में बंदर फटे कपड़ों में रोटी लिए घूमते। ये छोटे जीव अपनी दुनिया में जीते हैं। लोग इन्हें देखते हैं पर ज्यादातर बस गुजर जाते हैं। कभी कभी कोई हाथ बढ़ा कर देता है, पर यह प्यार या समझ नहीं, सिर्फ एक पल का सुकून। बंदर भी दर्द महसूस करते हैं, तन्हाई, भूख और ठंड। उनकी आंखों में वही उम्मीद और दर्द होता है जो हम में है। फिर भी छोटे छोटे पलों में खुशी ढूंढते हैं। एक फूल का रंग, एक छोटी सी मस्ती, एक पल का सुकून। शहर की रौनक में ये छोटे जीव भी अपनी कहानी लिखते हैं, हमेशा याद दिलाते हुए कि जिंदगी सिर्फ इंसानों के लिए नहीं है।